वेट, इमोजी चैलेंज लेते हैं। आज आपको बर्ड्स एंड एनिमल्स के नेम गेस करने हैं विद इन 10 सेकेंड्स। टाइम स्टार्ट्स नाउ। ये क्या है? से इंग्लिश में कहे कि हिंदी में? मून की, चांद की, मून चाबी। ये है कैटफिश। अरे कैटफिश बन रहा है ये तो। लेट्स गो। डॉल्फिन, डॉल्फिन डॉल्फिन यार, साफ साफ बन रहे तो। पहला था मून की मीन्स मोंकी, थोड़ा दिमाग लगाना था। कैटफिश, ये तो बहुत आसान था जो कि तुरंत बता दिया था। और थर्ड था डॉल्फिन मीन डॉल्फिन। जल्दी कमेंट्स में बताओ आपको पार्ट 2 चाहिए